हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज बनाते हैं झालमुड़ी। उसके लिए पहले मूढ़ी ले लेंगे, 1 चम्मच ऑयल डाल देंगे और उसके बाद स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए, थोड़ा सा झिलिया डाल दीजिए। पंजाबी तड़का थोड़ा स्वाद को टेस्टी बनाने के लिए डाल दीजिए और थोड़ा सा मैश करके आपके पास चिप्स है तो डाल दीजिए। चॉप किया हुआ टमाटो, चॉप किया हुआ ऑनियन और चॉप किया हुआ धनिया पत्ता थोड़ा सा डाल दीजिए और अपने स्वाद के अनुसार मिर्ची पाउडर डाल के इसी तरह से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करके और उसके बाद बॉल में सर्व कीजिए, खाइए और सब्सक्राइब चैनल को कीजिए।